उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू हो गया। हमारा चिकन पिसा गया है, ये देखिए हमने चिकन को अच्छे से पीस लिया है। आज हम बनाएंगे चिकन और परवल, दोनों को, परवल को घिस लिए हैं, चिकन को पीस लिए हैं। परवल चिकन कीमा करी बनाएंगे आज। ये मेरा एक्सपेरिमेंट चल रहा है, वैसे मैंने सर्च करके नहीं देखा कि ऐसा भी कुछ होता है। तेल हो गया है गरम, इसमें हम डाल देते हैं प्याज, 2 मीडियम प्याज। रात को रोटी बनाएंगे तो थोड़ा रस्ते टाइप बनाएंगे ताकि अच्छा लगे। अब रात को दाल कौन बनाए, थोड़ा रस्ता टाइप बनाएंगे और रोटी में हो जाएगा। हमारा प्याज भून रहा है। बना रहे हैं। 2 दिन बारिश हुआ, उसके बाद बारिश नहीं हो रहा है और भयंकर की गर्मी है। ये टमाटर को डाल देंगे तो छोटे छोटे में काट के रखेंगे। नमक डाल देते हैं ताकि जल्दी पक जाए। बाकी नमक बाद में डालेंगे। इसमें हम अब डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। आप जितना तीखा खाना चाहते हो उतना डाल सकते हो। और हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, जो हम परवल को घिस के धो के रख लिए थे इसको भी डाल देते हैं। नहीं रहा है। शाम को बहुत खेला है ना। अब इसमें चिकन के कीमा को भी डाल देते हैं। इसको अच्छे से मिला लेते हैं।
देखिए अच्छे से ही पक रहा है। ऑयल छोड़ दिया। पहले हम नमक डाले थे, अब इसमें और थोड़ा नमक डाल देते हैं चिकन और परवल के हिसाब से। देखते हैं एक्सपेरिमेंट कितना कामयाब होता है। अगर खा के घर के लोग सब बोलेंगे वाओ, तो ज़्यादा खुशी होगी मेरे को। वैसे ही आप सब भी मेरे फैमिली हो, आप लोग भी बोलो कमेंट में। ऑयल छोड़ दिया है। चिकन कीमा है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगा पकने में, मगर इसका पानी हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और इसे अच्छे से पकने देते हैं। चिकन मसाला भी डाल देते हैं जो हमारा बाकी था। इसे लेते हैं मिला के अच्छे से। तो हमारा परवल चिकन कीमा करी हो गया है रेडी। अब हम बनाएंगे अपनी रोटी। चलिए हमारा हो गया है रेडी। हाँ तो चलिए टेस्ट कर लेते हैं कैसा बना है हमारा परवल चिकन मिक्स करी। नमक का टेस्ट और खाने का टेस्ट तो स्टार्ट करें। तो एक्सपेरिमेंट बहुत अच्छा था। मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ क्योंकि मेरे को तो टेस्टी लग रहा है। मेरा खाना हो गया। आप लोगों को भी खिलाना है। तो दोस्तों तो वीडियो अच्छा लगा हो तो
लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारा पहला वीडियो आप लोगों को मिले। और कुछ शिकायत हो तो कमेंट में ज़रूर लिखें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड नाइट।